दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक साउंड क्लिप सुनाना चाहूंगा एक मोटरसाइकिल के साइलेंसर का या फिर उसके आवाज का, और आपको रिकॉग्नाइज करना है कि वो कौन सी मोटरसाइकिल है। यहाँ पे मैं एक पोल छोड़ रहा हूँ, तो सबसे पहले सुन लेते हैं उस साउंड क्लिप को। दोस्तों आप में से कई सारे लोग ऐसे होंगे जिन्हें अभी तक पता नहीं चला होगा कि ये मोटरसाइकिल कौन सी है। तो यहाँ पे चिंता करने की कोई भी बात नहीं है, क्योंकि सारी चीजें बताने वाला हूँ ये बाइक के बारे में आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों मेरा नाम है आशीष, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल एड्रीनल टेक्निको। तो चलिए शुरू करते हैं। जावा मोटरसाइकिल या फिर एसडी मोटरसाइकिल, शायद ही आपने जो 1990s के बाद वाले जो बच्चे हैं या फिर जो मेरी एज के हैं उन्होंने शायद ही इस मोटरसाइकिल का नाम सुना होगा। लेकिन मेरे वीडियो पे एटलीस्ट 30 to 40% जो लोग हैं वो एज करते हैं 30 to 40 के बीच में, तो उन्हें तो पता चल गया होगा कि आज की इस वीडियो हम जावा मोटरसाइकिल्स के बारे में करने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन दे दूं कि जावा मोटरसाइकिल क्या है। जावा मोटरसाइकिल एक टॉप लीडिंग जो हम बोलते हैं चेक रिपब्लिक मैन्युफैक्चरर है मोटरसाइकिल की, जो इंडिया में आई थी करीबन 1960 से 1970 के आसपास। और उसके बाद उस मोटरसाइकिल यानी फिर उस कंपनी की जो मोटरसाइकिल है वो इंडिया में काफ़ी अच्छी तरह से बिकने का शुरू हो गया था। वहाँ पे एक टाइम तो ऐसा था कि जो या एचडी है या फिर बीएसए है, जो भी आप जाओ मोटरसाइकिल जिसे भी आप कहते हैं, वो एक टाइम पर रोड किंग गिनी जाती थी और उस मोटरसाइकिल को एक स्टैंडर्ड गिना जाता था दूसरी मोटरसाइकिल के साथ कंपेयर करने के लिए। लेकिन दोस्तों बदलते नॉर्म्स के हिसाब से 1996 में जावा मोटरसाइकिल ने फाइनली इंडिया में से अपना हाथ उठा लिया, क्योंकि वह जो इंजन बनाते थे वो थे 2 स्ट्रोक इंजन, और इंडिया ने फाइनली 2 स्ट्रोक इंजन को यहाँ पे बैन कर दिया था। तो बदलते नॉर्म्स के हिसाब से, रूल्स के हिसाब से जावा मोटरसाइकिल ने अपनी जो इंजन है उसे यहाँ पे बनाना, मैन्युफैक्चर करना बंद कर दिया, और उसके साथ ही सारी मोटरसाइकिल यहाँ पे ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट सी हो गई। लेकिन दोस्तों यहाँ पे कई सारे लीक्स जावा मोटरसाइकिल की वेबसाइट पे ये निकल के आ रहे हैं कि वो नवंबर 15 को इंडिया में 2 ब्रांड न्यू मोटरसाइकिल्स लॉन्च करने वाले हैं, और ये दोनों ही मोटरसाइकिल होने वाली है रॉयल एनफील्ड इंटरसेप्टर की, हम बोलते हैं राइवलरी। तो बहुत ही यहाँ पे कड़ा कंपटीशन मिल रहा है रॉयल एनफील्ड और बाकी जितने भी ब्रांड्स हैं, और मैं एश्योर करता हूँ कि ये कंपटीशन बहुत ही टफ होगा, क्योंकि जो जावा मोटरसाइकिल है उसकी जो बिल्ड क्वालिटी 1990s में हुआ करती थी, उसका जो इंजन का जो एक फ्लैट टॉर्क हम बोलते हैं, एक कॉन्स्टेंट टॉर्क हुआ करता था, वो काफी यहाँ पे तेज हुआ करता था। तो उस हिसाब से देखा जाए, उस रेपुटेशन से देखा जाए, तो यहाँ पे जावा मोटरसाइकिल काफी अच्छी तरह से यहाँ पे कमबैक करने वाली है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि यहाँ पे कौन सी मोटरसाइकिल लॉन्च होने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पे 300 सीसी और 600 सीसी की 2 मोटरसाइकिल यहाँ पे लॉन्च होने वाली है। ज्यादातर मुझे 600 सीसी के बारे में पता नहीं, लेकिन यहाँ पे जो 300 सीसी का जो इंजन होने वाला है वो है DOSC, यानी कि डबल ओवरहेड कैमशाफ्ट इंजन यहाँ पे होने वाला है। और उसी के साथ यहाँ पे ये 4 स्ट्रोक इंजन होगा। यहाँ पे आपको ड्यूअल साइलेंसर मिलने वाले, यानी कि यहाँ पे आपको 2 साइलेंसर मिलेंगे। और जहाँ तक मेरा यहाँ पे मानना है, जहाँ पे थोड़ी इमेजेस यहाँ पे आप देख पाते हैं लीक होके आई है, कि ये जो मोटरसाइकिल का ये जो इंजन होने वाला है वो होने वाला है महिंद्रा मोजो। और यहाँ पे जावा ने ये सीधी तौर से बता दिया कि उनका जो ये कोलैबोरेशन होने वाला है ये है महिंद्रा की तरफ से। तो यहाँ पे जितने भी जो राइड होंगे, जो शेयर होंगे, वो महिंद्रा के होने वाले। तो यानी यहाँ पे ब्रांडिंग जो होगी वो होगी जावा की, लेकिन इसे यहाँ पे वापस ला रहा है यहाँ पे महिंद्रा। तो दोस्तों यहाँ पे जो इंजन है वो महिंद्रा मोजो का होने वाला है, लेकिन यहाँ पे जावा इतना आपको जरूर प्रॉमिस करता है कि वहाँ पे जो आपको लुक मिलेगा वो काफी अच्छा मिलेगा। और यहाँ पे काफी मैंने रिव्यूज भी सुने हैं कि जो महिंद्रा मोजो के अंदर का जो इंजन है 4 स्ट्रोक 313 सीसी का, वो काफी यहाँ पे स्ट्रॉन्ग इंजन है, काफी अच्छा वहाँ पे टॉर्क, लो एंड टॉर्क और दोस्तों हाई एंड टॉर्क भी वहाँ पे वो काफी अच्छा प्रोड्यूस करता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप इतना मान के चले कि ये मोटरसाइकिल काफी अच्छे लुक्स और काफी अच्छी रीब्रांडिंग के साथ यहाँ पे आने वाली है। तो यहाँ पे सवाल ये आता है कि ये मोटरसाइकिल इंडिया में बिकेगी या नहीं। तो यहाँ पे मुझे 100% श्योरिटी है कि ये जो मोटरसाइकिल वो इंडिया में बिकेगी, क्योंकि जहां तक जावा मोटरसाइकिल की जो पहले की जो रेपुटेशन है वो काफी ज्यादा यहाँ पे अच्छी है। तो उस हिसाब से देखने जाए तो ये मोटरसाइकिल यहाँ पे 100% बिकने वाले हैं। यहाँ पे जो महिंद्रा जो सेल्स है वो उसकी काफी अच्छी होती है। मैंने देखा है कि महिंद्रा के जो 2 व्हीलर्स है वो काफी यहाँ पे अच्छी तरह से मैन्युफैक्चर होते हैं। तो उस हिसाब से देखा जाए तो ये मोटरसाइकिल काफी अच्छा यहाँ पे कमबैक करने वाली है। तो दोस्तों यही था मेरी आज की वीडियो के लिए। मुझे उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद होगी। और दोस्तों हम यहाँ पे 1500 सब्सक्राइबर्स की हमारी फैमिली कंप्लीट करने वाले हैं। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब भी कर दीजिए, और बाजू में जो बेल आइकन दिया है उसे भी यहाँ पे प्रेस कर दीजिए। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और बस इसी तरह आप हमारे चैनल पे बने रहेगा। सो फ्रेंड्स, दिस वाज ऑल फॉर माय टुडेस वीडियो। आई होप टू सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो। टिल देन टेक केयर।